हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर रवि कश्यप आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे जीडेक्स कफ सिरप के बारे में। इसके यूज़ क्या हैं, साइड इफ़ेक्ट क्या हैं, प्राइस क्या है, बेनिफिट्स क्या है, ये सब जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। कृपया करके वीडियो अंत तक देखिए। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आपको आसानी से मिल सके। यह कफ सिरप डॉक्टर रेड्डी द्वारा बनाया गया है। इसमें दो तरह के कंटेंट पाए जाते हैं, डेक्स्ट्रोमिथाजोन हाइड्रोफिम एंड क्लोरोफिमाइन मेलाटेट्स। इसमें दो तरह के कंटेंट हैं। दोस्तों, डेक्स्ट्रोमिथाजोन जो है वो सूखी खांसी के लिए, ड्राई खांसी के लिए बहुत ही लाभकारी है। उसमें दूसरा कंटेंट जो है क्लोरोफिमाइन, ये दोस्तों एक प्रकार का एंटी एलर्जिक ड्रग्स है जो खांसी में एंटी एलर्जिक का काम करता है। दोस्तों, अब इसके प्राइस के बारे में बात करें तो ये 144 रुपीज़ में आपको हर फार्मेसी पर अवेलेबल होगा। अब इसके इस्तेमाल के बारे में बात करें तो ये ज़्यादातर सूखी खांसी के लिए ही इसमें इस्तेमाल किया जाता है। इस पर लिखा भी है फॉर ड्राई कफ। ये सूखी खांसी में इस्तेमाल किया जाता है। यदि आपको जुखाम है तब भी इसको आप जीडेक्स सिरप को आप ले सकते हैं। आपके गले में खराश है तब भी आप इसको ले सकते हैं। यदि आपके नाक से पानी बह रहा है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, गले में कोई डस्ट चली गई हो, तो ये सब चीज़ें जीडेक्स सिरप ख़त्म करता है और आपको स्वस्थ रखता है। इस सिरप के डोज के बारे में बात करें तो यह सिरप का डोज आप अपने डॉक्टर और फार्मासिस्ट द्वारा इसको आप निश्चित करवा लें। आप इस सिरप को, यदि आपको धूप से एलर्जी है, डस्ट से एलर्जी है, तब भी आप इस जीडेक्स कफ सिरप का आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जो लोग सिगरेट पीते हैं, धूम्रपान करते हैं, उन लोगों को भी ये जीडेक्स कफ सिरप बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, अब इसके इस हम वीडियो को अंत साइड देखने इफ़ेक्ट के के लिए बारे में आपका बात करें धन्यवाद। तो इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत कम देखे गए हैं। वो साइड इफ़ेक्ट इस प्रकार हैं: त्वचा पर हल्की सी रैशेस होना, सांस लेने में दिक्कत होना, ये सब आपको साइड इफ़ेक्ट होते हैं तो अपने डॉक्टर से इसके बारे में तुरंत जानकारी दें और इस सिरप को खुद से लेने का प्रयास ना करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।